स्वागत है दोस्तों आज की इस नई वीडियो में। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे, ये हमारे पास ये लावा कंपनी का मोबाइल है। देखने में कुछ इस तरीके से है। देखिए, अगर आपके पास भी है इस तरीके का मोबाइल दोस्तों, और आपको कोई भी समस्या आती है सेटिंग में से कि आपको सेट करना नहीं आता है, तो हम आपको बताएंगे दोस्तों अच्छी तरीके से। जैसे यहाँ पर हम देख रहे हैं, ये लावा कंपनी का मोबाइल है दोस्तों, और यहाँ पर ये आवाज़ आ रही है ना, स्टार 1 1 2 ऐसे ये बोल रहा है। और जैसे इसे हम ओपन करते हैं तो ये भी बोल रहा है ना। और भी कुछ ओपन इधर उधर जाते हैं तो सारा कुछ ये बोलने लगता है। तो इसे आप किस तरीके से बंद करेंगे दोस्तों, इस वीडियो में आपको पूरा बताएंगे। ये रहा मोबाइल का बैक ढक्कन, और ये मॉडल हम दिखाते हैं दोस्तों, ये कौन सा मॉडल है। यहाँ पर देखिए अच्छी तरीके से दिखाते हैं, लावा LF और 1008 1008 है ना। देखिए दिखाते हैं अच्छी तरीके से, लावा A1 जोस है ना, A1 जोस क्लियर ये मोबाइल है दोस्तों, है ना। और इसमें ये एक जिस भाई का ये मोबाइल है उसको ये प्रॉब्लम लग रही है कि ये इसमें आवाज़ आ रही है। ये जो भी बटन हम प्रेस कर रहे हैं उसका नाम लेता है और बताता है और बोलता है। ये मोबाइल का देखिए लुक कैसा लगा दोस्तों आपको, ये भी आप कमेंट बॉक्स में बताएं। और अगर आपके पास भी इस तरीके का मोबाइल रिपेयर होने के लिए आता है और प्रॉब्लम कोई आती है आप सॉल्व नहीं कर पाते हैं, जो मोबाइल रिपेयरिंग स्टूडेंट हैं उनके लिए खासकर ये वीडियो है। और जिन भाई लोगों के पास ऐसा मोबाइल है और उनको कुछ समस्या आती है, जैसे हमारे पास ये समस्या ये आ रही है, जिस भाई का मोबाइल है वो बोल रहे हैं भैया इसमें ये आवाज़ आ रही है बार बार ऐसे। देखिए यहाँ पर देखिए इस तरीके से, तो इसे बंद करवाना है। तो इसे कैसे बंद करेंगे, इसे कैसे बंद करेंगे तो हम बताते हैं आपको अच्छी तरीके से कि आपको ये किस तरीके से बंद करना है। तो सबसे पहले आपको इस मोबाइल में मेन्यू को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप मेन्यू को ओपन कर लेते हैं, मेन्यू को ओपन कर लेने के बाद दोस्तों यहाँ पर हम दिखाते हैं अच्छी तरीके से, मेन्यू को ओपन करने के बाद आपको चले आना है सेटिंग में दोस्तों। यहाँ पर आपको नीचे मिल जाता है सेटिंग, है ना। जैसे आप सेटिंग में आ जाते हैं, सेटिंग को ओपन कर लेना है। जैसे आप सेटिंग को ओपन कर लेंगे तो यहाँ पर सुपर बैटरी मोड, यूजर, फ़ोन सेटिंग, प्रदर्शन और कनेक्टिविटी और सुरक्षा सेटिंग, है ना। ये सारा कुछ देखने को मिलता है। सुरक्षा सेटिंग, डुअल सिम सेटिंग और ये रिस्टोर लावा बोल सेटिंग। तो दोस्तों अगर आपका मोबाइल इंग्लिश में है तो यहाँ पर इस तरीके से आ जाना है। जैसे हम अभी सेटिंग में होकर के आए हैं, इस तरीके से सबसे नीचे आ जाना है ना। सबसे नीचे आके आपको मिलता है लावा बोल सेटिंग, है ना। देखिए सबसे नीचे चले आना है। देखिए अगर आपका मोबाइल इंग्लिश लैंग्वेज में है तो आपको आना है सेटिंग वाले, यहाँ पर सबसे नीचे चले आना है लावा बोल सेटिंग। यहाँ पर आके आपको कर देना है ओके। यहाँ पर इंजन सेटिंग बोल रहा है और रीड इनकमिंग, सारा कुछ यहाँ पर ये बोलेगा। तो आपको कुछ भी नहीं करना है, कहाँ पर आपको सेट करना है, क्या करना है, ठीक। तो ये इंजन सेटिंग है, इंजन सेटिंग को ही आपको ओपन कर लेना है दोस्तों। ये रहा इंजन सेटिंग। जैसे इंजन सेटिंग को ओपन कर लेते हैं तो यहाँ पर चालू और बंद लिखा हुआ है, तो बंद पर नीचे आकर के आपको ओके कर देना है। देखिए जैसे आप बंद कर देंगे तो आपके ये जो मोबाइल में अभी आवाज़ आ रही थी ये बंद हो जाएगी। देखिए दोस्तों, देखिए इस तरीके से आप अपने मोबाइल की आवाज़ को, अभी ये गिनती ये हम बटन प्रेस कर रहे हैं, ये आवाज़ बता रहा था स्टार, है ना। और यहाँ पर ये हमने आपको ये कर दिखाया अच्छी तरीके से। अगर आपको कोई समस्या आती है लावा A1 जोस क्लियर मोबाइल में, लावा LF 1008 मोबाइल में, कीपैड फ़ोन में, तो इस तरीके से आप सेट कर सकते हैं। और कोई समस्या है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें दोस्तों, हम आपको समस्या का सॉल्यूशन देंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। राम राम मेरे भाइयों।